हेलो एवरीवन। तो आज मैं जा रहा हूँ एक नैनीताल के बहुत ही सुंदर वाटरफॉल में, जिसमें मानसून में ज़्यादा पानी रहता है। यहाँ बर्ड्स भी बहुत ज़्यादा हैं। अभी मैं आपको इसमें कुछ क्लिप्स दिखाता हूँ बर्ड्स की, जो हमने आज स्पॉट करी। ये है वो वाटरफॉल जहाँ हमको जाना है। थोड़ा सा वॉक करने के बाद अब हम लोग पहुँच गए हैं वाटरफॉल के पास। और ये कोई हिडन वाटरफॉल नहीं है, तो अगर आपको ये वाटरफॉल की हाइक मेरे साथ करनी है तो आप मुझको ट्रैवलिंग 12 मासा इंस्टाग्राम में मैसेज करके आप मेरे से इसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं।